किसका है ये झुनझुना? अरे वाह, लुजू दुर्गा पूजा मेला घूम के आई है। जंप। किसके लिए आया है ये झुनझुना? हाँ, थक गई थक गई। पकड़ो ना, पकड़ लुशनी को, पकड़, दे दो। कहाँ चली? उधर नहीं नो। अरे तो बजाती है नहीं, इधर नहीं आता। कहाँ कहाँ? अरे अरे अरे, झुनझुना बजा रही है। पकड़। हाँ, उसको तोड़ फोड़ देगी पकड़ के। नहीं आएगी। किसका है ये? कैसे फंसाई हुई है मुंह में, देखिए ना। अरे ओह माय गॉड, नो, थक जाएगी सोना। ओके, चिल चिल। ओहो, अच्छा लगा? हैप्पी? अच्छा लगा? ये क्या हुआ? अरे अभी पूरा बजाएगी उसको। इतनी हैप्पी होगी मेरी डिशू। वो इसका चीर फाड़ कर दे। हाँ, पूरा झुनझुना निकाल लो। अरे देख रहे कैसे करती है ये बॉल के लिए। ओहो, स्टाइल तो देखो बैठने का। नो, मेरा फेवरेट बॉल है, मत छीनो मुझसे। चलो गोइंग। जाओ, जा रहे हैं। छूट गया, छीनो छीनो, बॉल को पकड़ो, पकड़ो बॉल, बॉल पकड़ो, बॉल पकड़ो, पकड़ बॉल, पकड़ो लुशी को पकड़ो, लुशी को पकड़ो। कहाँ गई? लुशी को पकड़ो। दे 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 लुशु। इसका हाथ कितना चलता है यार, क्यों मारती है? दीदी दीदी दीदी, कैसे लेके भाग रही है?